أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: زينوا مجالسكم بذكر علي بن ابي طالب عليه السلام. حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اپنی مجلسوں کو علی کے ذکر سے زینت بخشو. پہلے تو میں تمام مومنین کو اور محبان اہل بیت علیہ السلام کو مبارکباد دیتا ہوں 13 رجب کی اور ولادت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی، کہ آپ سب کو یہ ولادت مبارک ہو انشاءاللہ، اور آپ کی تمام جتنی بھی نیک دلی خواہشات ہیں سب مولا علی کے تفیل میں برائے پوری ہوں. مولا علی کے سلسلے میں چند جملے فضائل کہیں جب عرض کرنا ہے، ظاہر میرے کیا اوقات ہے کہ مولا کے سلسلے میں فضائل عرض کر سکوں، لیکن ایک جو فارسی شاعر کا ایک شعر ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کتاب فضل ترا آب بہر کافی نیست کہ ترک نم سر انگشت و صفحہ بے شمارم. فارسی کا شاعر کہہ رہا ہے کہ علی ابن ابی طالب، آپ کے فضائل کی کتاب اتنی زخیم ہے کہ پوری سمندر کی جو گنجائش ہے اور اس پہ جتنا بھی پانی ہے وہ سب کے سب ختم ہو جائے گا، لیکن آپ کی کتاب کے ورق نہیں گنے جا پائیں گے. اب میں اس کی تھوڑا سی تشریح کرنا چاہتا ہوں. وہ تشریح اس طرح سے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض حضرات جب نوٹ گنتے ہیں تو وہ ہلکا سا زبان سے تھوک لگا لیتے ہیں اور لعاب دہن لگا کے وہ نوٹ گنتے ہیں، یا کتاب کے ورق اگر گننا ہو تو ایک چھوٹی سی پیالی میں وہ پانی رکھ لیتے ہیں، اس میں ہلکی سی انگلی ترکی انہیں نے، اور اس کے بعد وہ ورق جو ہے انہیں پلٹنا شروع کیے. تو 1000 صفحے کی کتاب بھی اگر کوئی گننا چاہے اس کے اوراق تو ایک پیالی پانی اس کے لیے کافی ہوگا. ایک پیالی پانی، چھوٹی سی پیالی میں تھوڑا سا پانی اگر ہو تو 1000 صفحے کی کتاب کے لیے وہ پانی کافی ہوگا کہ انگلی ہلکی سی تر کی اور اس کے بعد صفحات گرے، پھر انگلی سے ہلکی سی تر کی پھر صفحات گرے. لیکن فارسی کا شاعر کہہ رہا ہے کہ علی، آپ کی فضائل کی کتاب میں اتنے صفحات ہیں وہ اتنی زخیم ہے کہ صرف انگلی تر کرتے کرتے سمندروں کا پانی ختم ہو جائے گا، لیکن آپ کی جو کتاب ہے فضائل کی اس کے صفحات ختم نہیں ہونے پائیں گے، کوئی پورا گن نہیں پائے گا، صفحات نہیں گن پائے گا کوئی، اتنی زخیم آپ کی فضیلتوں کی کتاب ہے. یہ ہے مولا علی کی شان کہ جس کے سلسلے میں فارسی شاعر کہہ رہا ہے. اسی طرح سے مشہور و معروف حدیث ہے جو حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے کہ علی، تمہارے فضائل اتنے ہیں کہ اگر تمام جتنی دنیا کے درخت ہیں وہ سب کے سب قلم بن جائیں، آپ تصور کیجئے کہ ایک درخت میں کتنے قلم بن سکتے ہیں، ہزاروں قلم ایک درخت سے بن سکتے ہیں. تو جتنے بھی دنیا میں درخت ہیں وہ سب کے سب اس سے قلم بنا دیے جائیں، اور اس کے بعد سمندروں میں جتنا بھی پانی ہے وہ سب روشنائی بن جائے، اور اس کے بعد جن و انس دونوں مل کر یہ علی تمہارے فضائل لکھتے بیٹھے تو سمندروں کی روشنائی ختم ہو جائے گی، لیکن یہ علی تمہارے فضائل ختم نہیں ہوں گے. یہ ہے مولا علی کی فضیلت کے کمالات، ہمیں جو تصور سے باہر ہے. اسی لیے رسول اللہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ علی، اگر میں تمہارے فضائل بیان کر دوں تو جس طرح سے لوگ جناب عیسیٰ کے سلسلے میں غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے ہیں، اور کوئی خدا کا بیٹا کہنے لگا ہے، کوئی خدا کہنے لگا ہے، تو تمہارے لیے بھی اس طرح سے غلط فہمی پیدا ہو جائے گی. تو اسی لیے تمہارے پورے فضائل میں بیان بھی نہیں کرتا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ قرآن میں بھی موجود ہے کہ جس وقت جناب موسیٰ نے دریا پار کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک پورا لشکر فرعون کا جو ہے وہ پیچھے چلا ہے، تو فرعون کا جو گھوڑا تھا وہ دریا میں اتر نہیں رہا تھا، ڈر رہا تھا، خوف زدہ تھا. تو اس کی رہ کو اس کو سمندر میں اتر دریا میں اتر جائے تو جبریل جو تھے
वो आए सारी शक्ल में और अपने घोड़े पर आए, घोड़े पर बैठे, और किसी ने अपना घोड़ा आगे बढ़ाया था। जब उनका घोड़ा आगे बढ़ा तो पीछे पीछे जितने फिरौन के फौजी थे, फिरौन था, सबके घोड़े उसके पीछे पीछे आगे बढ़े। तो वहाँ के ऊपर जो सामरी था वहाँ मौजूद था, सामरी ने एक मुजस्मा बनाया। वो मुजस्मा ऐसा था कि जो बोलता था वो, और उसमें जान थी, बोलता था उसमें। तो लोगों ने पूछा कि तुमने ये मिट्टी से जो ये बना लिया, ये बोलने कैसे लगा? कहा कि मैंने देखा था कि वो जिब्रील जिस घोड़े पर बैठे हुए थे, उस घोड़े के सुम जहाँ पर पड़ रहे थे, वहाँ की मिट्टी जो थी उसमें ज़िंदगी पैदा हो गई थी, जान पैदा हो गई थी। तो मैंने वहीं से एक मुट्ठी जो थी वो वहाँ से उठा ली, कि जहाँ के ऊपर कदमों के निशान थे उस घोड़े के, जो जिब्रील का घोड़ा था। तो वही मिट्टी जो मैंने इसमें शामिल कर दी, तो ये जब मेरा बछड़ा जो था मैंने बनाया था, वो बोलने लगा। इसका मतलब ये है कि जिब्रील कौन है? कि जो मौला अली के शागिर्द हैं। तो जब शागिर्द में ऐसे असरात हैं, ऐसे मुजज़ात हैं, तो जो उस्ताद होगा जिब्रील का, उसके मुजज़ात क्या होंगे, उसका शरफ़ और मरतबा और बुलंदियाँ क्या होगी। लिहाजा मौला अली के सिलसिले में ये कह सकते हैं, बहुत इत्मीनान से कह सकते हैं, कि उनके फ़ज़ाइल ऐसे हैं कि जो हमारे तसव्वुर से बाहर है। इसीलिए मौला के सिलसिले में खुद इरशाद है, रसूल इरशाद फरमाते हैं कि अली, मेरे अलावा तुम्हें किसी ने नहीं पहचाना है, और मुझे तुम्हारे अलावा किसी ने नहीं पहचाना है, और अल्लाह को हम दोनों के अलावा किसी ने नहीं पहचाना है। इसका मतलब यह है कि अली की शख्सियत वह है जो हमारे शनाख्त से परे है, हमारे तसव्वुर से परे है। लिहाजा वो दुनिया में आए थे, तशरीफ़ लाए थे, और हमारी हिदायत के लिए वो तशरीफ़ लाए थे, लिहाजा वो हमारे नमूने अमल बने। लिहाजा उनके किरदार का हर रुख जो है वह हमारे लिए नमूने अमल है। उनका बचपना भी हमारे लिए नमूने अमल, उनकी जवानी भी हमारे लिए नमूने अमल, उनका बुढ़ापा भी हमारे लिए नमूने अमल है। आप देखें कि उनका वो मौजूदा मशहूर मारूफ है कि आप जिस वक्त आप आगोश में थे, माँ की आगोश में थे, और माँ ने वहाँ के अरब के कानून के मुताबिक और अरब की रस्म के मुताबिक कुद्दाख कहलाता है कि जिसमें बच्चे को लपेट दिया जाता है, उसमें हाथ भी उसके बन जाते हैं। तो जब बिल्कुल कम सिन दो दिन के, तीन चार दिन के जनाब मौला अली हैं, और जैसे जनाब फातिमा बिनत असद ने कुद्दाख में लपेटा, वैसे ही उस बच्चे ने ऐसी अंगड़ाई ली कि सारे कपड़े जितने थे वो फट गए। इसका मतलब ये है कि यदुल्लाह को हाथ बंधवाना पसंद नहीं थे, लिहाजा उन्होंने अपने हाथ खोल लिए और पूरा कपड़ा जो था वो पारा पारा हो गया। इसी तरह से यही हाथ वह है कि जिस वक्त 110 के, जिसके बारे में मशहूर था कि वो मेयारुल वलद है, यानी उसके सामने लोग बच्चों को डाल देते थे, और अगर वो छोड़ देता था उस बच्चे को तो उसको हलाली समझा जाता था, और अगर वो उसको ख़त्म कर देता था तो समझ लिया जाता था कि बच्चा हलाली नहीं है। ये हर बच्चे के सामने ये वजदहा लाया जाता था, लेकिन जब मौला अली के सिलसिले में सजदहे को सामने लाया गया, तो रिवायत कहती है कि मौला अली ने अपने नन्हे नन्हे हाथों से उस सजदहे को पकड़ा, और उस हाथों से अपने छोटे छोटे हाथों से दो टुकड़े उसको कर दिया। अब सब लोग घबरा गए, रसूलुल्लाह की खिदमत पहुँचे कि अल्लाह के रसूल, ये बताइए कि अब क्या होगा? अब ये मेयारुल वलद था ये सजदहा, इसके ज़रिए सब पता चलाते थे कि कौन सही है नस्ल का और कौन गलत नस्ल का है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि किसकी नस्ल सही है, किसकी नस्ल गलत है? तो रसूलुल्लाह ने मुस्कुरा कर कहा, नहीं नहीं, अब भी मालूम कर सकते हो कि कौन सही नस्ल का है, कौन गलत नस्ल का है। जिसके दिल में अली की मोहब्बत है उसकी नस्ल सही है, और जो दुश्मन अली है उसकी नस्ल सही नहीं है। तो ये मौला के फ़ज़ाइल हैं, ये कमालात हैं, ये उनकी बुलंदियाँ हैं। इसी तरह से आप देखें कि पैदा होते ही आपने सिर्फ 4 दिन के थे, मौला चौथे जनाब फ़ातिमा बिनत असद चौथे दिन निकली हैं, आप काबे से बाहर निकली हैं, 3 दिन तक काबे के अंदर रहीं, और 3 दिन के बाद वो आपका फिर दोबारा दीवार काबा शक होती है, फिर जनाब फ़ातिमा बिनत असद तशरीफ़ लाती है, और उसके बाद रसूलुल्लाह उनको आगोश में लेते हैं। जैसे ही आगोश में लेते हैं, अभी तक मौला अली की आँखें बंद थी और आँखें उन्होंने खोली नहीं थी। रवायत कहती है कि जैसे ही आगोश रसूलुल्लाह में आए, फ़ौरन जैसे ही खुशबू रसालत का एहसास हुआ, मौला अली ने फ़ौरन अपनी आँखें खोल दी,
और पहली नज़र रसूलुल्लाह के चेहरे पर डाली, पहली नज़र चेहरे रसालत पर डाली, रसूलुल्लाह ने फौरन सनद दे दी कि खससतनी बिन नज़र खससतुका बिल इल्म, ए अली तुमने अपनी पहली नज़र के लिए मेरे चेहरे का इंतखाब किया, मैंने अपने तमाम उलूम के लिए तुम्हें मुंतखब कर लिया है। उसके बाद वजीब मौजदा कि एक नन्ना सा बच्चा कुरान की तिलावत भी कर रहा है, तौरात की तिलावत भी कर रहा है, ज़बूर की तिलावत भी है, इंजील की तिलावत भी है। उसके बाद रसूल सनद देते जाते हैं कि जब इंजील की तिलावत की तो रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए अली तुमने ईसा से बेहतर इंजील की तिलावत की। जब ज़बूर की तिलावत की तो रसूलुल्लाह ने सनद दे दी कि तुमने दाऊद से बेहतर ज़बूर की तिलावत की। जब तौरात की तिलावत की रसूल ने सनद दी कि तुमने मूसा से बेहतर तिलावत की। और जब कुरान मजीद की तिलावत की तो रसूल सनद दे रहे हैं कि अली तुमने वैसे ही कुरान पढ़ा कि जैसा मैं कुरान पढ़ता हूँ। अब यहाँ पर ज़ाहिर है बहुत तफसीली गुफ्तगू नहीं हो सकती, बस आखिरी जुमले हैं जो अर्ज़ करना चाहते हैं सिलसिले के, और वो इस तरह से कि यहाँ के ऊपर लोग कोई भी कह सकता है कि ये रसूल की क्या सनद है, ईसा से बेहतर पढ़ी, मूसा से बेहतर पढ़ी, दाऊद से बेहतर पढ़ी। अरे जनाब ईसा के ऊपर जो इंजील नाजिल हुई थी वो साहिब किताब थे, उनसे बेहतर कौन इंजील की तिलावत कर सकता था। तो अगर रसूलुल्लाह यही सनद दे देते कि तुमने वैसी तिलावत की कि जैसे ईसा तिलावत किया करते थे तो यही बहुत बड़ी सनद हो जाती। जनाब मूसा पर तौरात नाजिल हुई थी, उनसे बेहतर तौरात की कौन तिलावत कर सकता था। तो अगर रसूलुल्लाह यही सनद दे देते कि अली तुमने वैसी तिलावत की तौरात की कि जैसी मूसा तिलावत करते थे तो यही बहुत बड़ी सनद होती। जनाब दाऊद पर ज़बूर नाजिल हुई थी, उनसे बेहतर कौन ज़बूर की तिलावत कर सकता था, आज भी लहन दाऊदी मशहूर है। तो अगर रसूलुल्लाह ये सनद दे देते कि तुमने ज़बूर की तिलावत वैसी की जैसे दाऊद किया करते थे तो यही बहुत बड़ी सनद होती, मगर रसूल ने यह सनद नहीं दी बल्कि इरशाद फरमाया मूसा से बेहतर, ईसा से बेहतर, दाऊद से बेहतर, ये सनद क्यों है। इसके लिए मैं वजाहत करना चाहता हूँ, आपने सुना होगा बहुत मशहूर मकूला है कि कलाम शायर बज़बान शायर ही अच्छा लगता है। आज भी लोग मीर अरीज़ का कलाम पढ़ते हैं और बहुत ही महारतें पढ़ते हैं, लेकिन क्या वही असर पैदा हो सकता है कि जब मीर अरीज़ ख़ुद अपना कलाम पढ़ते थे। बुज़ुर्गों से सुना है कि जब अपना कलाम पढ़ते थे तो ऐसा सहर पैदा हो जाता था कि जिधर इशारा करते थे मीर अरीज़ उधर पूरा मजमा मुड़ जाता था, ऐसा वो सहर पैदा कर देते थे, ऐसा असर पैदा कर देते थे। आज भी लोग जोश का कलाम पढ़ते हैं तो क्या वैसे ही जोश पैदा होता है जैसा जोश खुद अपना कलाम पढ़ते थे। ज़ाहिर वो बात पैदा नहीं हो सकती जब शायर ख़ुद अपना कलाम पढ़े। तो इसका मतलब है कि जिसका कलाम है अगर ज़बान भी उसी की हो तो बात कुछ और होती है। यही वजह है कि जनाब मूसा के ऊपर तौरात नाजिल हुई थी मगर कलाम अल्लाह का था, ज़बान मूसा की थी। जनाब ईसा के ऊपर इंजील नाजिल हुई थी मगर कलाम अल्लाह का था और ज़बान ईसा की थी। जनाब दाऊद के ऊपर ज़बूर नाजिल हुई थी मगर अल्लाह का कलाम था और ज़बान जनाब दाऊद की थी। इसका मतलब है कलाम किसी का था, ज़बान किसी की थी, और असर उस वक्त पैदा होता है कि जब जिसका कलाम हो ज़बान भी उसी की हो। यही वजह है कि अल्लाह का कलाम पढ़ा जा रहा था और लिसानुल्लाह तिलावत कर रहा था, इसीलिए रसूल ने सनद दे दी कि मूसा से बेहतर पढ़ी, ईसा से बेहतर पढ़ी, दाऊद से बेहतर पढ़ी। यह है मौला अली के सिफात और कमालात के हमारी ज़बान में इतना दम नहीं है कि वो कमालात बयान कर सके, लेकिन कमालात अपनी जगह पर हैं। हमारा क्या फरीज़ा है, हमारा फरीज़ा यह है कि मौला की सीरत पर अमल करने की कोशिश करें, उनके किरदार का जो रुख है उनको अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करें। इमाम कहते ही उसको है, इमाम किसको कहते हैं, सामने जब कोई पढ़ा रहा है नमाज तो हम क्या कहते हैं, ये इमाम जमात है। अब पीछे पढ़ने वालों को क्या फ़ायदा होता है कि जो अमल वो अंजाम दे वही अमल पीछे वाले भी अंजाम दें। वो अगर रुकू में है तो पूरी सफ रुकू में चली जाएगी, वो अगर सजदे में है तो पूरी सफ सजदे में चली जाएगी, वो अगर कुनूत पढ़ रहा है तो पीछे पढ़ने वाले भी कुनूत पढ़ने लगेंगे। तो इमाम वो होता है कि इसके पीछे खड़े होने वाले
उसकी अमल की तासी करते हैं। तो अगर हम अली को अपना इमाम मानते हैं तो हमको भी उनके अमल की तासी की कोशिश करना पड़ेगी, और ये कोशिश करना ही हमारा काम है। हम उस मंजिल तक तो नहीं पहुँच सकते जो मौला अली की मंजिल थी, लेकिन हमारा फरीज़ा ये नहीं है कि उस मंजिल तक पहुँचे, हमारा फरीज़ा यह है कि हम कोशिश करें कि हम उनकी तासी करें, उनकी तखलीद करें, उनकी सीरत पर चलें। इसी में हमारी निजात है और इसी में हमारी फलाह है। लिहाजा हमारी दुआ है पालने वाले हमें इस लायक बना दे कि हम मौला की सीरत पर अमल कर सकें, उनके किरदार को अपने सामने रख कर अपने किरदार को संवार सकें। अगर ऐसा अंदाज हम इख्तियार करेंगे तो हमारी दुनिया भी संवर जाएगी और हमारी आखरत भी निखर जाएगी। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।